चैनल और मैंने अपनी वीडियोस के थंबनेल डाल दिए हैं, तो वो भी देख लेना। और ये गन फाइट एरिया का पार्ट 2। हाँ गाइस, ये है गन फाइट एरिया का पार्ट 2। यस प्लीज हो जाना ज्वाइनिंग सर्वर प्लीज। तुझे टिम्पल जे पाए जे जे के और निकालूंगा कॉपीराइट आ जाएगा। और वी आर फोर कैप्चर द हिल। ले बैठे ओह शिट, न्यू कर दिया गाइस किसी ने। ओह शिट, हम गए रचना। ओ मां बचाइए, मैं पता नहीं कैसे सर्वाइव कर गया। पुलिस कैप्चर हो जाएंगी। अपनी टीम ने लगाया तो डोंट वही गाइस। होल्डिंग द हेल 500 रुपये मिल रहा है गाइस। मेरे को दोबारा से वो गन लेनी पड़ेगी। आओ हाँ नॉट होल्डिंग द हेल। आओ कौन मारा था। ले बेटे ले ले लो लो लो। You cannot the power, my simple hour, dull and no blue, but company beams and denting in the window. I'm so lonely. भाई मेरी बंदूक की एमो खत्म हो जाएगी। अच्छा लोगों को मार के उनके एमोज मिलती है, ये तो पता ही नहीं था भाई। ये रडार मार दो, अब पता चलेंगे लोकेशन। ले बैठे एक काम करते हैं, किसी ना सेफ स्पॉट पे चले जाते, वहाँ से जूम करके मारते हैं। ठीक है, ऊपर से यहाँ कर दिया हमने जूम। भाई क्या मजा है। ले मत मत। ओ भाई हमारी टीम पहली बार। मेरी गेम ग्लिच हो रही है बार। आई डोंट नो ये क्या लगा रहा है, कौन लगा रहा है हमारी टीम का, पता नहीं। मैंने अपनी टीम को नहीं। सॉरी भैया। ओहो देखो देखो कौन सी टीम का है ये। फिर किसी ने न्यूक कर दिया भाई। ऐसे यहीं चुप, जो भी आएगा मारू। ओह लगता है हमारी टीम ने क्या था, तभी कुछ हो नहीं रहा। मेरे को भी 91 लोग मारने हैं, फिर मिलेगा न्यू। कौन मार रहा है। मेरी गेम इतनी लैग कर रही है ना इसको, ये पता नहीं किसने किया था मेरी टीम के हाथ में। ओ यार इतने सारे रेड से तो मेरे को नफरत है। ब्लू टीम इज माय फेवरेट, ब्लू कलर इज माय फेवरेट। भाई अब मिले मेरे टीम के बाद में कैसा मारा भाई है। एपिक गन थी उसके पास। 2000 क्रेडिट क्लेम हो गए। 18 सेकंड में तो राउंड नहीं खत्म होना। मेरे को क्या होगा। मेरे पास पता पहले कौन सी गन थी। मेरे पास थी पहले यू आर इंसान। ब्लू टीम जीत गई। हैं गाइस मैं थर्ड हूँ।
ओपन करते हैं ये दो ग्रेड पे सबसे ज़्यादा वोट है। नहीं, दोनों को दो दो मिल। मैं नो आई वांट टू डील दिस। ओ बच्चा, अब दिखाऊंगा व्हाट इज इनसेन। अच्छा डेड एंड। ओ भाई लो, ओ लो, मैं कहीं पे भी मार जा रहा हूँ, पता नहीं बहुत सारे रेड किसको भी लग जाएगा। तो पैसे आए ना एक बार, फिर देख लेना क्या करूँगा इनका। ले ले बेटे, मरो मरो तुम सारे के सारे मरेंगे आज। फ्रॉम ब्लू टीम। भाई आमा खत्म हो गई, वो टेंशन ही नहीं, आमो मिल गई। लो आमो मिल गई, ले तुम लो। शील्ड आ जाए ना एक बार, फिर बताऊंगा। क्या हुआ? कर दिया ना रेड ले बे। ये हमारा वो लड़की, भाई मर जा भाई। लड़की क्या आई है? अब बड़ा डैमेज गोली वेस्ट करवा दी भाई, मेरे को डैमेज पड़ रहे हैं भाई। मर भाई, साइड तो बहुत मारता। ये हमारे प्लेयर को दर्द वर्द नहीं होता क्या? तो नहीं साइड से खुद जाता। लो भाई शील्ड लगा लो। बैटल पास प्लेयर कंप्लीट। आ जाओ जूम इन करके मारूंगा। आ जा ना, आ जा। कौन आएगा पेट? जूम इन करके मारूंगा। जूम इन करके मारा ना तब नहीं निकलेगी इनकी हवा। जूम इन करके दूर दूर से लोग आते हैं, जूम इन करना पड़ता है। वो बाहर में आई। ओह शिट, मेरी तरफ वो फायर कर। एमो खत्म हो गई। एमो फाइनली 50 आना तो नहीं। लॉन्चर गाड़ी अभी यूज नहीं करेंगे। मैं तो जूम करके मारूंगा बेटे। लो भाई तुम्हारी शील्ड। जूम करके मारना तो चलो क्या हो। आई एम ऑन सेकंड पे रहना भाई। शील्ड लगा रखी है, मेरे को भी दे दो। चल मैं तो ऐसे रहूँगा। थर्ड वाले के 9 है बस, मेरा 14। अच्छा 10 होगा भाई। एमओ क्यों खत्म हो जाती है मेरी? बात बात पे पिस्टल निकाल ले भाई। तो पिस्टल खा, तू पिस्टल खा लो। पिस्टल क्या हुआ? नहीं है तो क्या हुआ, पिस्टल तो है ना। मेरे को मरना पड़ेगा भाई, मेरी एमओ खत्म हो गई। मार दो मेरे को, मारो भाई, मार दो। मैं रीसेट करूँ। मारो भैया, मेरे को मारो ना, और ना मर। ओ भाई, सेकंड वाले के भी 14 होगा। अब मारना पड़ेगा। मैं 15 होगा। मेरे को सेकंड पे रहना है, क्योंकि सेकंड पे 50,000 क्रेडिट्स मिलते हैं। और मेरी अभी एमओ खत्म होने की भाई। मार दो भाई। क्विक रिस्पॉन भाई, वो आगे निकल जाएगा भाई। लो कहाँ हो तू? रेडार फेंक दिए। इतने सारे किल करूँगा ना कि मम्मी याद आ जाएगी। भाई क्या है इनको? क्या वो रेडार खत्म हो गया? लो भाई तुम भरो पहले। ले
भाई क्विक रिस्पॉन गाइस। गाइस आज इनको मारा नहीं था मैंने, मेरा नाम भी प्रत्युष लिया। रिलोड एक तो 125 है वो बच्ची है बस। भाई वो आगे निकल जाएगा वो बेकार, अभी निकल गया था भाई। क्या ये येलो बेगन को पता नहीं परेशान कर रहा है तब से भाई। तुल मरना मर जा। आई डोंट केयर। Spend world was ending. I wanna be a net. लू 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 लू। भाई ये छुप छुप के मार रहा है, एक तो जूम करके मारूंगा बेटा। 20 किल्स हो गए यार, 7 मिनट का बच्चा राउंड अभी भी। क्यों मैं सेकंड पोजीशन पे आ गया ना, अभी 200 मिल गई। भाई तुम पिस्तौल खाओ, लो पिस्तौल खाती। भाई मरना पड़ेगा मेरे को। भाई जल्दी क्विक रिस्पॉन्ड। भाई उसके 17 हो गए, मैं अगर थर्ड आ गया ना पता नहीं क्या होएगा पर। अब यार न्यू का भी करना था क्या। लो मारी तो अच्छा बच गया। अब लोग टीवी कर रही है बार बार। वो 101 वाले लिखा होगा ना। 90 का 100 चाहिए होते हैं, उससे 11 ज़्यादा क्यों। भाई ऊपर कैसे चढ़ूँ, ये नहीं ना। आओ बेटा, कहाँ है ये। अबे कहाँ है इनके बेस में नंबर लो बेटा। ले कहाँ है ये रेड वाले। आओ बेटा रेड वाले आओ ना तुम। अच्छा मैं तो अपने बेस में गिरी। रेड वालों तुमको छोड़ूंगा नहीं। लेना बेकार। ले पिस्टल ले, पिस्टल पिस्टल ले, पिस्टल पिस्टल किसको चाहिए। अरे पिस्टल किसको खानी है। ये मेरी फेवरेट गेम है, इसमें कुछ नहीं करना, तोड़ फोड़ तबाही। ले बैठ मजा ना। थैंक यू। यहाँ पे इतने सारे किल होते हैं इस जगह पे, खुद ही किल हो जाते हैं। नहीं ओ अरे गोली की आमो ही नहीं है भाई। 2-3 एमो तो मिल जाए। वहाँ पर मर लो एमो मिल जाएगी। अबे ये इन्होंने एमो नहीं छोड़ी क्या। रीलोड करो ना भाई, फिर इतना रीलोड करो, इतने मार ही दो। हैं मैं थर्ड पे आ गया कैसे। आज मैं छोड़ूंगा इनको बेटा। लो थर्ड पे करवा दियो ना तुमने मेरे को। शील्ड हूँ भाई। अब मारो बेटे, अब मारो ना। ले ले लो बेटे, लेना जूम करके मारो बेटे। छोड़ूंगा नहीं इनको। कितनी सारी है वहाँ वेस्ट कर सकता हूँ मैं। अबे इससे काम तो लाना पड़ेगा बहुत। कम से कम हम तो हो गई 28। अभी मेरे किल्स 30 है, 31 हो गए। भाई लोग क्या चाहते हो रेड वालों, चुपचाप मर जाओ, हमको जीतना दो। थर्ड वाले को ना पता क्या बोलता है 10 मिनट्स का फास्ट रीलोड। भाई फर्स्ट वाले को सबसे गंदा वो होता है एक स्पिन द व्हील। इतना सारा मैंने 37 किल्स हो गए और मर गया।
अब तो मेरी आमो ख़त्म करवा दी। अल्लाह पता उनको भी क्या फ़ायदा है। हाथ से मार लूँगा, आ जाओ। हाथ से मारूंगा बेटे, ले थैंक यू। लो बेटे, हम ना ये यूज़ करके मारूंगा। अब कौन मार रहा है ये बंदा बच्चा? जूम करके मारूंगा बेटे, रुक जा। जूम करके मारूंगा बेटे, रुक जा। मर गया। ओह शिट मैन, इतना सारे आते कहाँ से भी स्पॉन हो गए। ओ भाई, लो भाई। भाई कौन मार रहा है मेरे को? मेरे 42 किल्स है, तुम्हारे 21 7 5 4 4। इतना कम किल्स है तुम्हारे। ले बेटा, शिकार कर मुझे, थैंक यू। अरे मारो भाई, क्या है? 20 किल है, आ जाते हैं। कौन मार रहा है मेरे बेस में? उसको मेरे को मारो बे। ये फॉक्स 2 नाम का बंदा बहुत मार रहा है मेरे को। मेरे को सेकंड आना था। हेलो, अब हलेगा। मेरे पास 4 लॉन्चर है, तुम कर तो मारा पड़ेगा भैया। जूम करके ऐसा मारना ना, जूम करके ना अच्छे से मारना। अब ले भाई, क्या है? एमो वेस्ट करवा देते हो। एपिक गन से मारूंगा इस एपिक। ये भी बहुत बड़ी बात होती है, एपिक गन से मरना। एपिक गन से मरना ना बहुत बड़ी बात होती है भाई, क्योंकि फिर आप दोबारा रिस्पॉन्ड हो जाते हो, उनका काम ही नहीं होता है। तभी बहुत बड़ी बात होती है ना। अबे मारो भाई, क्या है ये? बार बार आ जाता है ये स्माइल। वो मुझे जो भी मार रहा था मेरे को, वो चश्मेश वाला। अबे भाई लोडा, मेरे को क्या मिला? ये 16,000 क्रेडिट मिला। क्या है? कुछ मिला ही नहीं। 16,000 क्रेडिट है ना। गन मिल गई न्यू। कहाँ पे है मेरी न्यू गन? अच्छा वो हो रखी है। आ जाओ बेटे, अब बताओ। कैप्चर द हिल करूँगा ना, ऐसा हिल करूँगा, खिला दूँगा पूरा। लो बेट, ऐसा होगा मेरे को। अब सेकंड पर आना पर मैं हूँ कहीं। भाई तू क्यों मार रहा है? पता है ना। अच्छा मैं फर्स्ट हूँ। मैंने ख़त्म कर दिया 2 सेकंड में। भाई वो आज भी आ जाएगा वो मेरी टीम का, तो सेकंड कर देगा। सेकंड ही हो रहा है बस। तो मुझे देता भाई। इतने सारे लोग आते, ये 3 पता नहीं जोड़ी बन के आते पता नहीं हर बार। तभी रेड टीम के पास जाता ना, एक तो ना आता सबसे पहले जोड़ी बन के, भैया हम लड़ेंगे तुमसे, आ जाओ। ले रडार खा लिया। कुछ और कुछ कर। कॉफ़ी ले आए आपकी? चाय ले। सेकंड पे रहना, मेरे को थर्ड पे कर दिया भाई उन्होंने दोबारा। ये वाला उन्होंने बहुत नींद आई। ये ब्लू टीम में हाय मार भाई, इतना बेकार राउंड है ये। मन
जिसने भी ये राउंड बनाया है, कैप्चर द हिल, कैप्चर द हिल। गेम वैसे बढ़िया है कि कैप्चर द हिल वाला वो बेकार, इससे बढ़िया वो फ्लैग वाला। भाई लो भाई, एक दो आदमी तो मरे। हाँ ना, दूर से आएंगे ना वो करेंगे गाइस, क्या कहते हैं उसको। हाँ ये माइनर और कोई मार हम। ओह शिट, अबे मारो भाई। व्हाट आर यू गाइस डूइंग? लिटरल शील्ड आ जाए प्लीज। ओह शील्ड मिल गई। फोड़ दो बेटा, अब तो ऐसे नहीं, कहीं नहीं, मारो मारो मारो, सबको मार दो। मार लड़के आ जाती है गाइस, ये बोलो ना, नारी शक्ति नॉट जिंदाबाद, नारी शक्ति लैल है। मेरी जो पीहू 25 व्लॉग को भी आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो। 20 सब्सक्राइबर है मेरी बहन के। अरे राउंड कब खत्म होगा? एक राउंड 20 मिनट का होता है, 10 मिनट होगा। अब ले जूम करके खाते हैं, जूम कर चट्टा खाओ। नारी शक्ति भाई, ऊपर चढ़ के मारो, गोलियां वेस्ट करा रहे हो सारी मेरी हैं, मेरी सारी गोलियां वेस्ट करा दी। 75 बच्ची है बस, लो ये भी वेस्ट करा दी। वाह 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 वाह, I am on first. I am on first guys. I am on first. बेटा अब मारो गाइस, फर्स्ट की पोजीशन पर रहना है, अगर गया तो पूरी दुनिया गई। मतलब हाँ, मेरे को पता ही नहीं था, मेरे को लगा मैं हट गया। ले बेटे, अबे लो मेरे को फर्स्ट की पोजीशन बना के रखनी है। जल्दी क्विक रिस्पॉन तो है। मैं कहीं से भी कूद जा तो फर्स्ट में तो बाहर होगी। भाई लो भाई, मर भाई। ओह शिट, मैं शील्ड है मेरे पास, अच्छा नहीं है, लॉन्चर पड़ा, लॉन्चर मार दूंगा बेटे, मैं मार दूंगा लॉन्चर का भी मार दो। ले बेटे ले, लो भाई यार, छुप के मारने का क्या इरादा, ये तो आमने सामने बात करो। मैं फर्स्ट टाइम फर्स्ट पे हूँ, मेरे को सिर्फ 77 किल्स करना, मैं सीधा आमने सामने आके बात करो प्लीज़। आई डोंट लाइक छुप के, आई एम ट्रूली सेइंग आई डोंट लाइक छुप के, आई डोंट लाइक छुप के, आई डोंट लाइक छुप के। अच्छा बेटा अंदर आ जाओ, शील्ड के अंदर आ, मरना तो है वैसे भी सबको। फर्स्ट टाइम फर्स्ट फोन, मेरे पास न्यूक आ जाए ना गाइस, अगर आई हैड अ न्यूक आई विल पनिश दिस लोग। मैं तो नहीं डर से पिस्तौल संभाल रहा हूँ भाई, पिस्तौल संभाल नहीं रहा है, पिस्तौल से बहुत थोड़ी हल जाती है। अरे मैं तो यहाँ आराम से क्यों कर रहा हूँ, सीधा जंप एंड सेकंड जंप, सीधा आमने सामने, प्लीज़ सीधा आमने सामने बात, सीधा आमने सामने। ये वो है ना, पता नहीं क्या है इसका ना, वो लॉन्चर से ना बहुत जल्दी मेरे 10 बढ़ जाते हैं भाई यार। इतनी सारे हैं, मैं एक हूँ, एक बार देख तो लो किससे लड़ाई कर रहे हो तुम। अब 0 वाली करती फिर तुमने, मतलब 0 वाली इसलिए भाई तुमको तो पिस्तौल से ही मारना पड़ता है।
ओ फाइनल भाई मैंने मेरे को बस 6 लोगों को मार दो फिर मेरे पास है बॉडी और 39 रुपीज़ मैंने कलेक्ट कर लिया 39,000 सॉरी जल्दीबाजी में बोल दिया और भाई ऐसे एक तो मेरी गोली अवस्था खराब तो एक तो इतनी ज़्यादा जल्दी करते हैं ना उसमें वो बॉडी भी नहीं है कि वो एक एक एमो शूट करो लोग भाई कितने सारे नीचे ही बैठे हैं गाइस इनको तो बताना पड़ेगा भाई यार भाई सारे यही क्यों खड़े हैं मेरे लिए कि हम फर्स्ट वाले को मार देंगे वेट थोड़ा हाथ लगा के दिखा दो मेरा बोलना अरे यार अभी तो लॉन्चर आया था हाँ मेरे मेरे 40 किल होने वाले और 6 मिनट का राउंड बच्चा है तो क्या ये हो पाएगा भाई बच क्यों रहे अगर मैं लड़ मेरा वीडियो है वैसे भी बहुत लंबी वीडियो हो गई है पर मैंने तो 40 मिनट्स की डाली हुई है पर तब भी अगर मैं मरा ओ शील्ड लगा लो तो गाइस ये वीडियो यहीं पे ख़त्म होती है तो तब तक के लिए बाय।